ओए तुझे मैं छोड़ने वाली नहीं, इधर पकड़ा मेरी पतंग। ऐसे कैसे दे दूं, मैंने पकड़ी है पतंग। इधर पकड़ा नहीं तो दांत तोड़ दूंगी तेरे। पतंग बाज दुल्हन। एक तो ये लड़की मेरी बिल्कुल नहीं सुनती, सुबह से पता नहीं कहां दर दर की खाक छान रही होगी। ओ कोई बात नहीं किरण, इसी तरह लड़की में कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस के चक्कर में लड़की हाथ से निकल जानी है। दिल्बर, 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 दिल्बर। ओ बल्ले बल्ले बल्ले। तुम तो ऐसे ही परेशान होती रहती हो, देख लेना एक दिन नाम रोशन करेगी मेरी बेटी। आ गई महारानी साहिबा, सुबह से पता नहीं कहां कहां की खाक छानती आई है। अब्बा देख समझा ले अपनी बीवी को, ऐवे जाया हो जाना है इसने किसी दिन। लो जी सुन लो, मैं ना कहती थी लड़की बिगड़ जानी है, अब कौन करेगा इससे शादी। कुछ ही दिन में गांव में बसंत का मेला सजा, तो सभी गांव वालों ने खूब अच्छे से गांव को सजाया। दिलबर भी अपने बाबा जफर के साथ काइट और डोर लिए घर की छत पे चढ़ी और पतंग उड़ाने लगी। दिलबर बेटा देख लेना, मेरी नाक ना कटवा देना, आज तेरी पतंग कटनी नहीं चाहिए। अब्बा जाने दे, अपने तो बाएं हाथ का खेल है, किसकी इतनी हिम्मत जो दिलबर की पतंग काटे। क्या जमाना आ गया है, अब हमारा मुकाबला आजकल की छोरियों से होगा। सरदार जी ये छोरी कम छोड़ा ज्यादा है, मुझे तो छछोरा लगता है। दिलबर ने देखते ही देखते उड़ने वाली काफी पतंगों को बो काटा कर दिया, जिसे देखकर सरदार को बहुत गुस्सा आया। ओए जफर, अपनी छोरी को लगाम डाल, मर्दों के खेल में जबरदस्ती घुस रही है। क्या मर्दों की गेम की रट लगा के रखी है, हिम्मत है तो पेचा लगा कर देख ले। तुझे छठी का दूध ना याद करवा दूं तो मेरा नाम भी दिलबर नहीं। तो मैं भी कसम खाता हूँ, अगर तूने आज मेरी पतंग काट दी तो मैं इस गांव का सरदार अपनी मूछ कटवा दूंगा। ओ ये क्या कह दिया सरदार जी, अब बिना मूछ के छिले हुए आलू लगेंगे। ये सुनते ही दिलबर ने अपनी पतंग का सरदार की पतंग से पेचा लगा दिया। सरदार जी खेचा मारो वरना तुहाड़ी मूछ गई जे। उधर दिलबर ने डोर को खेचा मारा तो सरदार की पतंग कट कर हवा में झूलने लगी। बोकाटा। ये देखकर सरदार अपना सर पकड़कर बैठ गया। अगले दिन जब सरदार साहब बाजार में से गुजरे तो गांव के सरदार को बिना मूछों के देख सभी लोग हंसने लगे। कुछ ही दिन में दिलबर की शादी तय पा गई। देख बेटा अब तेरी शादी होने वाली है, इसलिए अपनी हरकतें जरा ठीक कर ले। मेरी हरकतों को क्या हुआ, अच्छी भली तो है। अजी सुनते हो, ये सब किया धरा तुम्हारा है, अब कुछ हुआ ना तो खुद ही भुगतोगे। शादी वाले दिन सारा गांव ढोल और बाजों की आवाज से गूंज रहा था। आखिर सारे गांव की दिलबर की शादी जो थी। बहुत बहुत मुबारक हो जफर, आखिर अल्लाह ने तुम्हारी सुन ही ली। बहुत शुक्रिया सरदार साहब, बस आपकी दुआएं चाहिए। बारात जाने लगी तो दुल्हन को गाड़ी में बिठाने लगे। इतने में दिलबर की नजर आसमान में गिरती हुई पतंग पे पड़ी। तो उससे रहा ना गया और सब छोड़कर पतंग के पीछे भागी। अम्मी जी मेरी दुल्हन। और ये देख सभी गांव वाले उन दोनों के पीछे भागे।